4 मजेदार अलार्म क्लॉक जिन्हें मैंने सिर्फ 200 रुपए से लेकर 5,000 रुपए तक खरीदा है। 5,000 रुपए वाली अलार्म क्लॉक के साथ वाइब्रेटर आता है जिसे सेटअप करने के बाद तकिए के नीचे रखना पड़ता है और जब ये बजता है तो ऐसा लगता है जैसे घर में भूकंप आ गया हो। और 1,000 रुपए में आती है ये प्रोजेक्टर क्लॉक जिसमें एलईडी डिस्प्ले, प्रोजेक्टर और रेडियो भी लगा है और इसका अलार्म तो टी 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 जैसा बजता है। और 500 रुपए में आती है ये ट्रिंग ट्रिंग अलार्म क्लॉक जो कि हथौड़े चला के अलार्म बजा के उठाती है। और 200 रुपए में आती है ये छुटकी अलार्म क्लॉक जिसके अलार्म की तो एक उंगली से ही बोलती बंद हो जाती है और नींद में एक हाथ पड़ते ही ये तो 10 गुल्लाटियां खाती है। तो आप सुबह सो के कितनी बजे उठते हो मुझे नीचे कमेंट करके बताओ।